अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ फलक और आप देख रहे हो अम्मी किचन। आज फिर एक नई रेसिपी लेकर के हाजिर हूँ आपके सामने। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग सब सही होंगे, खुशहाल होंगे। दोस्तों, आज जो हमने अपनी किचन में बनाना है वो मुझे बनाना है सर्दी वाली चाय, यानी कि मसाला चाय। क्योंकि धूप भी नहीं निकल रही है और बहुत ज़्यादा सर्दी भी और खांसी नज़ला सभी को ज़्यादातर सर्दी में शिकायत रहती है। तो चलिए, आज हमने मसाला चाय बनाना है और आप हमारी रेसिपी देखिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें। चलिएगा, आप चाय बनाते हैं। देखिएगा दोस्तों, पहले तो हमने इसमें यहाँ पर चूल्हा ऑन कर लेना है। चाय के लिए हमने बर्तन रख दिया है। हमने यहाँ पर 1 कप पानी लिया है, आप देख सकते हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमने यहाँ पर देखिएगा अदरक ली हुई है, जो कि हमें इसको कूटना है। अच्छे से कूट करके आपको ये चाय के अंदर डाल देना है, हाथ के हाथ। अभी हमने इसमें कुछ नहीं डाला है, सिर्फ अदरक ही डाली है ताकि इसका अरक अच्छे से निकल जाए। चलिए, यहीं पर अब थोड़ा चीनी डाल देते हैं। देखिएगा, चाय पत्ती, हमने यहाँ पर 2 लौंग भी ले रखी हैं। देखिएगा, लौंग से ये है जो भी गले की खराश होती है, नज़ला होता है या खांसी जो भी होती है परेशानी, वो दूर हो जाती है। ये हमने इसमें डाल देनी है। और यहीं पर हमने 1 इलायची भी ली है, क्योंकि हमें ज़्यादा तो चाय नहीं बनानी है। ये भी इलायची हमने इसमें डाल देना है। और यहाँ पे हमने देख सकते हो जायफल भी लिया है। ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो मैंने ये जायफल लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं। अच्छे से इसको पकने देते हैं। देखिएगा, यहाँ पर हमारा जो ये चाय का पानी है ये बहुत अच्छे से पक रहा है। जो ये तावा जो है, देखिएगा, अभी हमने इसको लगभग 1 मिनट तक पकाना है ताकि जो अरक है ये सब चीज़ों का बहुत अच्छे से निकल जाए। देखिएगा, ये जो हमारा चाय का पानी है ये बहुत अच्छे से खौल रहा है। अब हमने यहीं पर इसमें दूध डाल देना है, आप देख सकते हो। अब हमने इसको भी दूध डालकर भी बहुत अच्छे से पकाना है। देखिएगा, चाय बहुत अच्छे से खौल रही है, आप देख सकते हो। और कलर भी कितना प्यारा आया है इसका, और खुशबू भी माशाल्लाह इसमें बहुत अच्छी आ रही है, देख सकते हो आप। देखिएगा दोस्तों, ये जो हमारी चाय है सर्दी वाली, यानी कि मसाला चाय बनकर के बिल्कुल तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हो। अब हमने इसको निकाल लेना है। चलिए, अब चाय को छान लेती हूँ। देखिएगा दोस्तों, ये चाय बिल्कुल बनकर के तैयार हो चुकी है और इसकी खुशबू भी बहुत ही प्यारी आ रही है, बहुत अच्छी। और पीने में भी इंशाल्लाह ताला इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होगा, आप देख सकते हो। अगर आपको ये हमारी मसाला चाय पसंद आई है दोस्तों, तो फटाफट से लाइक कर दें, शेयर कर दें। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से सब्सक्राइब कर दें। चलिए, इंशाल्लाह ताला कल फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। तब तक जुड़े रहिए फलक के साथ, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, बाय।